जाता। आपको पता होगा OnePlus Nord CE 2 Lite बहुत ही ज्यादा बिका था। ये उसका अपग्रेड है, लेकिन सच में कौन बताएगा? पता नहीं। मनोज सारू नाम तो सुना होगा। इधर लिखा है नॉट। आपको ऐसा बॉक्स नहीं मिलेगा, ये रिव्यू यूनिट है। ओके, ये बॉक्स और ये OnePlus Nord Buds 2 है। सो ये है बॉक्स Nord CE 3 Lite का। जानते हैं इसका असली सच, कैसा है इसका डिस्प्ले डिजाइन, कैमरा परफॉर्मेंस, गेमिंग। खुल जाओ। ओहो, ओके, सबसे ऊपर ये बॉक्स, ये ट्रांसपेरेंट केस, तोड़ता हूँ मरोड़ता हूँ, हाँ फिर सीधा हो गया। कवर भी हमारी तरह सीधा है। डिसेंट केस है। कुछ क्विक गाइड, हमारा यंत्र। ओहो, कागज में लिपटा पड़ा है। फुल कागजबाजी की जा रही है। पेपर है। ये रहा हमारा फोन। अरे यार,